Hi guys, welcome to my channel. Okay, so in this video we'll talk about Delhi High Court Junior Judicial Assistant typing test result. ठीक है, तो अराउंड 4 बजे तक टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट आउट हो गया था एंड मुझे थोड़ा लेट पता चला। एक्चुअली मैं एक सेशन अटेंड कर रहा था, तो अराउंड 6 बजे पता चला। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ़ यू गाइस जिनका भी टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो गया है। अब सिर्फ एक लास्ट स्टेज ही बाकी है। टोटल इस एग्ज़ाम में 4 स्टेजेस थे एंड टीयर 1, टीयर 2, प्रीलिम्स, मेंस एंड टाइपिंग टेस्ट। तो अब सिर्फ इंटरव्यू बचा है, तो मैं आपको पूरा शो करूँगा इस वीडियो में कि कितने बच्चे क्वालिफाइड हुए हैं कैटेगरी वाइज भी और टोटल भी। ठीक है, तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये आपकी लिस्ट है। ठीक है, आप जैसे दिल्ली हाई कोर्ट की वेबसाइट पे जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर आपको ये रिज़ल्ट शो हो जाएगा। ठीक है, मैं आपको एक बार मैनुअली भी शो कर दे रहा हूँ। ठीक है, दिल्ली हाई कोर्ट की वेबसाइट है। यहाँ पर आपको पब्लिक नोटिसेज में रिक्रूटमेंट रिज़ल्ट में मिलेगा और ये जो फर्स्ट लिखा है, ठीक है, 31 मई है आज, तो आज रिज़ल्ट पब्लिश हुआ है। तो यहाँ पर PDF मैंने यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोड करके रखी है। ठीक है, तो ये टोटल PDF है। तो यहाँ पर आप मैनुअली जो आपका मेंस का रोल नंबर है, मेक श्योर कि जो मेंस का एडमिट कार्ड है आपको उससे अपना मेंस का रोल नंबर यहाँ पे आप सर्च करके मैच कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर शो हो जाएगा कि पास है एंड या फेल है, जो भी है। ठीक है, एंड मेरा भी इसमें टाइपिंग क्लियर हो गया है। ठीक है, अनुज शिंगारी एंड मेरी स्पीड अराउंड 54 आई थी, 53.6। ठीक है, अराउंड 54 एंड जो मिस्टेक्स अलाउड थे मेरे लिए वो थे 16.5। ठीक है, यानी कि अराउंड 17, और मेरे मिस्टेक्स अराउंड सिर्फ 2 ही हुए हैं। ठीक है, तो एक्यूरेसी मेरी सही बैठी है थोड़ी बहुत एंड रिमार्क्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे पास। ठीक है, तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एंड आई विल शो यू गाइस कि कितने कैंडिडेट्स टोटल क्वालिफाई किए गए हैं। ठीक है, तो ये मैंने एक PDF बनाई है। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको पूरा दिखाऊंगा यहाँ पर। ठीक है, मैंने यहाँ पे एक्सेल में कुछ फॉर्मूलाज लगाए थे यहाँ पे। तो टोटल पास कैंडिडेट्स हुए हैं वो आपके अराउंड 736 है। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने काउंट इफ का फॉर्मूला यूज़ किया है, एक्सेल का फॉर्मूला। ठीक है, एंड फेल अराउंड 571 हुआ। ठीक है, कुछ कैंडिडेट्स देखिए एग्जेम्प्टेड भी है, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, एंड कुछ एब्सेंट भी थे। तो आप देख सकते हैं अराउंड 1580 कैंडिडेट्स थे, उसमें से 736 पास हुए हैं एंड फेल है 571। तो देखिए टाइपिंग में भी कितने बच्चे फेल हुए हैं। ठीक है, तो मैं यही कहना चाहूँगा उन बच्चों को जिनका टाइपिंग क्लियर नहीं हुआ है। ठीक है, आपका कोई भी एग्ज़ाम होता है, आपको उसके पहले ही टाइपिंग के लिए रेडी होना होता है। ये नहीं कि भाई जब रिज़ल्ट आएगा मेंस का तब हम टाइपिंग शुरू करेंगे, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। ठीक है, तो टाइपिंग क्या है, एक ग्रेजुअल प्रोसेस है। ये आपको शुरू से ही मेहनत करनी है इस पर, डे 1 से। अगर आपका टाइपिंग क्लियर नहीं हुआ है तो आप आज से ही लग जाइए, क्योंकि हर एक एग्ज़ाम में टाइपिंग मांगते हैं। ठीक है, तो मैं आगे बढ़ता हूँ। जनरल के जितने कैंडिडेट्स क्वालिफाई हुए हैं वो है 523, OBC के 356, EWS 245, SC 297 एंड ST 106। ठीक है, तो ये कुछ डेटा हो गया जो मैंने इसको एक्सेल फाइल में कन्वर्ट किया एंड उसके बाद मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ। ठीक है, नेक्स्ट ये जो कैटेगरी वाइज डेटा है, फर्स्ट ऑफ ऑल इसके लिए मैं थैंक करना चाहूँगा गौरव को। उन्होंने टेलीग्राम पे शेयर किया ये, तो उन्होंने ये PDF शेयर करी। ठीक है, तो मैंने इसको कैटेगरी वाइज के बाद उन्होंने शेयर करी थी, तो मैंने उसको इस पर भी फॉर्मूला लगाकर अलग से इसको एक शीट बनाकर अप्लाई किया। तो ये सबसे पहले आपकी अनरिजर्व्ड कैटेगरी की है। ठीक है, जनरल कैटेगरी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो जनरल कैटेगरी के टोटल 229 कैंडिडेट्स पास हुए हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये भी काफ़ी एक अच्छा नंबर है एंड इसकी वैकेंसीज़ भी मैं आपको शो करूँगा अभी यहाँ पे कि टोटल कितनी वैकेंसीज़ है। आई सपोज अराउंड 32 वैकेंसीज़ ही हैं जनरल की। तो काफ़ी अच्छा कंपटीशन देखने को मिलने वाला है इंटरव्यू में भी। ठीक है, उसके बाद आते हैं OBC पे। OBC के हैं अराउंड 350 + 12, यानी कि 362 कैंडिडेट्स हैं जो OBC को लेके पास हुए हैं। तो OBC में भी काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है बल्कि जनरल से, एंड कुछ कैंडिडेट्स जनरल में भी क्वालिफाई करेंगे। ठीक है, तो इससे जनरल कैटेगरी वालों को थोड़ा नुकसान होता है, क्योंकि रिजर्व कैटेगरी वाले भी जनरल की सीट ऑक्यूपाई कर लेते हैं। ठीक है, आफ्टर दैट EWS। ठीक है, EWS की भी अराउंड 28 वैकेंसीज़ हैं। ठीक है, आई सपोज 21 है, मैं अभी देख के आपको बताता हूँ। तो इसके भी 131 कैंडिडेट्स हैं। तो आप देख सकते हैं कितना हेल्दी कंपटीशन देखने को मिलेगा आपको इसमें। ठीक है, ओके गाइस, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पर
एडवर्टीज़मेंट ओपन किया है यहाँ पे हाई कोर्ट ऑफ न्यू दिल्ली, दिल्ली हाई कोर्ट की जो वैकेंसी निकली थी। तो लेवल 5 की जॉब है एज यू ऑलरेडी नो 2800 ग्रेड पे, एंड काफ़ी अच्छी इन हैंड सैलरी है इसकी अराउंड 45,000 प्लस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, जनरल कैटेगरी की 36 है, EWS 21, OBC 33 एंड NCL नॉन क्रीमी ओनली दिल्ली OBC कैंडिडेट्स के लिए ही एलिजिबल है ये, ठीक है, OBC के जितने भी हैं। SC 26 एंड ST 16 टोटल हमारे पास 132 हैं, उसमें भी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है। तो बहुत अच्छा कंपटीशन देखने को मिलने वाला है इंटरव्यू में भी। तो मैं तो सजेस्ट करता हूँ आप सभी को आप आज रात से ही सब कुछ प्रॉपर प्लान अप कर लीजिए एंड इंटरव्यू के लिए लग जाइए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल इस एग्ज़ाम में 4 स्टेजेस थे एंड लास्ट स्टेज है यहाँ पर। तो इंटरव्यू के लिए मैं आपको बता देता हूँ, टोटल 25 मार्क्स का इंटरव्यू होने वाला है, ठीक है। मिनिमम पासिंग मार्क्स जनरल कैटेगरी के लिए हैं 12.5 यानी कि 50% एंड रिजर्व कैटेगरी के लिए हैं 11 मार्क्स, ठीक है। और जैसे कि आप सभी को पता है, जो इसका प्रीलिम्स था वो सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर था। जो मार्क्स हैं मेन वो आपके मेंस के, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव मेन एग्ज़ाम जो स्टेज 2 हुआ था एंड जो आपका टाइपिंग है इंटरव्यू है स्टेज 4, सिर्फ इसी के मार्क्स कैलकुलेट होंगे, ठीक है। और ये यहाँ पर लिखा हुआ है जिनके भी अगर टाई का होता है तो उसका क्राइटेरिया लिखा हुआ है। सो दैट्स इट इन दिस वीडियो गाइस, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगेन मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ़ यू जिनका भी हो गया है एंड जिनका नहीं हुआ है, ठीक है। देखिए, हार मानने की ज़रूरत नहीं है, इस वैकेंसी को भी काफ़ी टाइम हो गया है एंड मे भी हो सकता है कि काफ़ी कैंडिडेट्स अभी ऑलरेडी सेलेक्ट हो गए हो किसी न किसी और एग्ज़ाम में या इससे भी हायर ग्रेड पे, ठीक है। तो मैं बस यही कहना चाहूँगा, ठीक है, मेहनत करते रहिए। देखिए, मेहनत का कोई भी ऑल्टरनेटिव नहीं है, ठीक है। आप में पेशेंस बहुत ज़्यादा होना चाहिए। अब इस वैकेंसी को देख लीजिए, अराउंड 2 साल से तो ज़्यादा हो ही गया है, ठीक है। Feb 2020 में इसका फॉर्म फिलिंग हुआ था, तो 2.5 साल होने वाला है। तो अब क्या ही कहा जाए, ठीक है। तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस ही कुछ ऐसा है, तो इसमें कुछ हम हेल्प नहीं कर सकते, ठीक है। सो इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट्स होते हैं इस वैकेंसी के रिगार्डिंग या किसी भी वैकेंसी के रिगार्डिंग, यू कैन कमेंट एंड आई रिप्लाई टू देम। सो दैट्स इट इन दिस वीडियो गाइस, थैंक यू सो मच, विश यू ऑल द बेस्ट।